जी हबीब भाई, आप यहाँ से आउट ऑफ कंट्री क्यों जा रहे हैं? मैं मूव कर रहा हूँ सर। इधर जो यूट्यूबर और टिकटॉकर जो होते हैं ना, तो वो फिर टाइम नहीं दे रहे होते। तो डेफिनेट सी बात है कि हमने उनको प्रमोट करना है। तो जिनको हम प्रमोट करने जाते हैं वो टाइम नहीं देते, अपने ऑफिस से, अपने हॉस्पिटल से, जी। अपने टावर्स से बाहर नहीं आते। तो बेहतर नहीं है कि हम बाहर के लोगों को प्रमोट करें यूरोप में। इसका आपका क्या ख्याल है? जी ये बहुत अच्छी बात है कि आप आउट ऑफ कंट्री जा रहे हैं। काफ़ी कि दोस्त भी मेरे रहते हैं जी। नॉर्थ यूरोप में, तो मैं वहाँ जाके तो फिर वहाँ तो ये उनको बहुत प्रमोट अच्छी करता बात है हूँ। कि क्योंकि अगर पाकिस्तान से आपका जो हाँ, रिस्पॉन्स नहीं रिसेंटली मिल जो रहा। खुद का मुल्क है हाँ बिल्कुल ऐसे वो ही नहीं आपको प्रमोशन नहीं होने दे रहा, तो फिर इससे अच्छा है कि हम आउट ऑफ बाहर कंट्री चले जाए। जाएं तो मैंने अच्छी डिसाइड चीज़ किया है। है, तो कि जी। मैंने डिसाइड किया तो फिर जो है ना, होप के विजिट अच्छा रहेगा। ठीक है, थैंक तो यू वेरी मच। इंशाल्लाह